Good morning, students. Today I will teach you the staircase wiring. Staircase wiring means जीने की वायरिंग, जिसमें आप जीने में बल्ब का परिविधान करते हैं, बल्ब या आप टू वे स्विच के हिसाब से जीने में वायरिंग करते हैं। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। आपको पता है आपकी स्टेयर्स क्या होती हैं? स्टेयर्स आपकी जो एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर पे जाने के काम है। इसमें हम क्या करते हैं, स्टेयर्स के बीच में कहीं भी बल्ब लगाते हैं। उसमें एक स्विच आपका स्विच बोर्ड नीचे होता है, एक स्विच बोर्ड ऊपर होता है। ठीक है, इन स्विच बोर्ड में एक स्विच होता है इस बल्ब को कंट्रोल करने के लिए, जिसे टू वे स्विच बोलते हैं। एक स्विच बोर्ड में यहाँ होता है जो टू वे स्विच होता है। दोनों जगह से ये बल्ब जो है आपका कंट्रोल होता है, ऑन ऑफ होता है। अच्छा, टू वे स्विच की एक खासियत है कि आपका टू वे स्विच में कहीं भी ऑफ या ऑन नहीं होता, उसकी पोजीशन एक तरफ से दूसरी तरफ चेंज होती है। क्लियर है? टू वे स्विच की ये आपकी वो होता है, सिंबल होता है। और वर्किंग सिंबल जो है टू वे स्विच का ये मीटर वाली जो पिन होती है वो फिक्स होती है, उससे ऐसे स्ट्रिप होती है जो ऊपर या नीचे कनेक्ट होती है। 3 टर्मिनल होते हैं, 1 2 3। 1 और 3 आपके मूवेबल टर्मिनल है, टर्मिनल नंबर 2 फिक्स होता है। एक्चुअल में टू वे स्विच किस प्रकार का होता है? आपने घरों में देखा होगा, ऐसा होता है जिसमें बीच में आपका लाल बिंदु होता है। एक्चुअल में 3 टर्मिनल होते हैं टू वे स्विच, एक ऊपर, एक नीचे, एक बीच। ठीक है, जो आपका बीच वाला टर्मिनल होता है वो फिक्स होता है। उसमें जो स्ट्रिप होती है या तो ऊपर से कनेक्ट होगी या नीचे से कनेक्ट होगी। ठीक है, इसे दिखाने का एक तरीका और है। तीन टर्मिनल, बीच वाला फिक्स, इधर वाला परमानेंट है, इधर वाला अल्टरनेट मतलब टेम्परेरी कनेक्ट होता है। अगर मैं इसे चेंज करूंगा तो ये ऐसा हो जाएगा और ये फिक्स हो जाएगा। मतलब एट ए टाइम 2 टर्मिनल्स के बीच में कनेक्शन मेंटेन होता है। चलो वायरिंग डायग्राम देखते हैं अब स्टेयरकेस के लिए। इसमें क्या होता है, जैसे वायरिंग है, सप्लाई यदि लेफ्ट साइड में लेते हैं, क्लियर है? एक फेज एक न्यूट्रल। न्यूट्रल आपका ऊपर, फेज नीचे। क्लियर? एक स्विच लगाया है यहाँ पर जो आपका स्विच बोर्ड में होगा। 3 टर्मिनल होंगे, 1 2 3। एक स्विच लगाया, एक स्विच बोर्ड लगाया है यहाँ पर। इसमें एक टू वे स्विच और होगा, 1 2 3 ऐसे। बीच वाला टर्मिनल जो फिक्स है। ठीक है, फेस आया पहले आपका, सॉरी कलर चेंज कर लेते हैं। फेस आया आपका ऐसे और बीच वाले टर्मिनल में कनेक्ट होगा। इसके बाद इससे एक वायर निकलेगी, इस वाले टर्मिनल से एक वायर निकलेगी। ये जो दोनों वायर है दूसरे स्विच बोर्ड में जाएंगे, इस टर्मिनल तक अटैच जाएंगी, ये इसमें जाएंगी। इसमें से एक वायर निकलेगी जो आपकी किसमें कनेक्ट होगी, बल्ब
क्लियर है। और ये जो है आपका न्यूट्रल, डायरेक्ट, आदि। ठीक है, ये आपका स्विच बोर्ड, ये टू वे स्विच, सेम टू वे स्विच। अच्छा, ये वाला स्विच बोर्ड नंबर 1 है, ये स्विच नंबर 2 है। ये आपका हो जाएगा स्विच बोर्ड नंबर 1, ये स्विच बोर्ड नंबर 2। एक्चुअली में दोनों स्विचों की जो पोजीशन है, स्विच बोर्ड की जो पोजीशन है वो अलग अलग है। एक ग्राउंड फ्लोर मान लीजिए, एक फर्स्ट फ्लोर मान लीजिए, या एक जीने के नीचे होगा, मतलब निचली साइड होगा, एक जीने की ऊपर वाली साइड होगा। क्लियर है। इसके बाद वर्किंग देखिए, यहाँ से फेस चला, यहाँ आया, यहाँ आया, यहाँ आया, यहाँ पर आया, यहाँ पर आया, ये गया, यहाँ पर आया, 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 और ये बल्ब में फेस पहुंच गया। मतलब न्यूट्रल और फेस दोनों मिल रहे हैं, तो मतलब बल्ब आपका ऑन। क्या है? ऑन। जब आप डायग्राम बनाते हैं तो इसमें ऑन ऑफ का कोई भी टेंशन नहीं है। आप बल्ब को ऑन रखिए या ऑफ रखिए, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अच्छा, मुझे बल्ब को ऑफ करना है तो मैं करूँगा किसी भी एक स्विच की पोजीशन चेंज कर दूँगा। कोई सी स्विच की, जैसे मैंने मानता हूँ ये वाली स्विच की, मैं इस स्विच की पोजीशन चेंज करता हूँ। मैंने इस स्विच को नीचे कर दिया। ठीक है, अब क्या होगा देखिए, फेस यहाँ से आएगा, यहाँ आएगा, यहाँ आएगा, यहाँ आएगा, यहाँ आएगा, आगे जाएगा, आगे जाएगा, आगे जाएगा, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, और यहाँ पे आगे स्टॉप हो जाएगा। मतलब बल्ब को अब कोई भी फेस नहीं मिल रहा है। मतलब ये कौन सी पोजीशन में है? अब ऑफ पोजीशन में। कौन सी पोजीशन में है? ऑफ पोजीशन में। क्लियर? अच्छा, अब इसका सिंगल लाइन डायग्राम जो मुझे पहले बनाना चाहिए था, पर मैंने बाद में बता देता हूँ। सिंपल ऐसे स्विच बोर्ड है, यहाँ एक स्विच बोर्ड, यहाँ पर एक बल्ब। स्विच बोर्ड में कौन सा स्विच? टू वे स्विच, टू वे स्विच। ये स्विच बोर्ड, ये स्विच बोर्ड नंबर 1, ये स्विच बोर्ड नंबर 2, ये बल्ब, ये टू वे स्विच। क्लियर है? कोई डाउट है? ये कौन सा डायग्राम था? सिंगल लाइन डायग्राम। इसके आगे बनाते हैं हम स्कीमेटिक डायग्राम। स्कीमेटिक डायग्राम में मैंने पहले बताया था, आपका फेस ऊपर, न्यूट्रल नीचे, यहाँ से आया। इसे बनाने के दो तरीके हैं। एक बात जानना है, इसे बनाने के दो तरीके हैं। कुछ बुक्स में डिफरेंट दिया हुआ है। मैं दो तरीके से करता हूँ। पहले एक बना देता हूँ, इसमें टू वे स्विच लगा देता हूँ, ये, फिर टू वे स्विच लगा देता हूँ, ये ऐसे, यहाँ से ये वायर है, यहाँ से ये वायर है, और फिर इससे लगा है आपका बल्ब। ये टू वे स्विच, ये आपका टू वे स्विच, ये बल्ब। ठीक है। अच्छा, ये बनना है दूसरी तरीका, मैंने बोला था दूसरी तरीका है, चलो बता देता हूँ। ये फेज ऊपर, ये न्यूट्रल नीचे। इसमें क्या है? यहाँ पर आया, यहाँ पर ये क्या है? एक तरफ फोल्ड होता है, एक तरफ डॉटेड होता है। फिर यहाँ पर एक तरफ फोल्ड होता है, एक तरफ डॉटेड होता है, बीच में दोनों लाइन होती है।
फिर यहाँ से बल्ब होता है और ये ऐसे। ये जो है ना टू वे स्विच, ये टू वे स्विच दिखाएगा। एक तरफ परमानेंट डॉट है, एक तरफ टेम्परेरी, मतलब डॉटेड का मतलब ये है कि इधर भी आप अगर स्विच की पोजीशन चेंज करेंगे तो वो इधर से आपके इधर कनेक्शन हो जाएगा। अच्छा, अब एक तरीके से जो वायरिंग डायग्राम बनाया है, इसमें मैंने क्या करा है, बल्ब बाहर रखा है, बल्ब बाहर रखा है, बल्ब बाहर रखा है, ठीक है। अब मैं बल्ब बीच में रखना चाहता हूँ, जैसे मैंने इस डायग्राम में एक स्विच बोर्ड यहाँ, एक स्विच बोर्ड यहाँ और बल्ब बीच में, तो मैं ऐसा भी डायग्राम बना सकता हूँ। वो बस थोड़ी सी हेल्प करेगा। ये आ गया, ये आपका दूसरा स्विच बोर्ड, ये स्विच, ये टर्मिनल, ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे। ये स्विच बोर्ड नंबर 1, स्विच बोर्ड नंबर 2। इमेजिन करना बन गया। सप्लाई इधर, सप्लाई में न्यूट्रल ऊपर, फेस नीचे, सेम प्रोसेस रहेगा। फेस आया आपका, स्विच बोर्ड में आया, मेन टर्मिनल, यहाँ से फेस उठा, इसमें गया, दूसरे टर्मिनल से फेस उठेगा आपका इधर जाएगा, ये आपका ऐसे गया, यहाँ गया, इसमें कनेक्ट हो गया, ये फेस आया डायरेक्ट यहाँ पर गया, बीच वाले टर्मिनल से ये फेस उठेगा और आपका इस बल्ब में बात आई अब न्यूट्रल की, न्यूट्रल यहाँ से आएगा और आपका इस बल्ब में, ठीक है। ये था आपका दूसरा कनेक्शन, वही है, बस मैंने बल्ब इधर की जगह बीच में लिया है। ये क्या है, बल्ब। ये जो तो आपके डायग्राम था, ये कौन सा, स्टेयरकेस वायरिंग, जीने की वायरिंग, या जीने पे जो बल्ब की वायरिंग होती है, जैसे टू वे स्विच के हेल्प से करते हैं, दैट इज कॉल्ड आवर स्टेयरकेस वायरिंग। इसमें आप समझ चुके होंगे कि आप स्टेयरकेस वायरिंग कैसे करते हैं। यही सेम प्रोसेस है, हम एक्चुअल में वायरिंग भी ऐसे ही करते हैं। थैंक यू।